सिया देवी जलप्रपात छत्तीसगढ़ राज्य के बालोद जिले के नारा गांव में बसा ये सुंदर सा जलप्रपात जिसका नाम है सिया देवी। कहा जाता है रामायण काल में जब राम लक्ष्मण और सीता मैया वनवास के लिए निकले थे तो उनका आगमन इस स्थल पर हुआ था। इसी आधार पर इस जलप्रपात का नाम सिया देवी यानी कि राम जी की अर्धांगिनी सीता मैया के नाम पर रखा गया है। हमारे इस सफर की शुरुआत हुई राजधानी रायपुर शहर से। नेशनल हाईवे 30 और नेशनल हाईवे 930 होते हुए छत्तीसगढ़ की इस ऐतिहासिक प्राकृतिक धरोहर की दूरी लगभग 110 किलोमीटर की है। धमतरी जिले और गुरूर तहसील से होते हुए सुहाने रिमझिम बारिश के साथ लगभग 3 घंटे के सफर के बाद हमारी सफर जाकर थमी। हेलो इंडिया, मैं हूं विवेक। छत्तीसगढ़ के खूबसूरत वादियों की तलाश में निकले आज आप सब हैं मेरे साथ सिया देवी वाटरफॉल। सिया देवी स्थल शक्ति सौंदर्य का एक अनोखा संगम है। दंडकारण्य वनों से घिरा यह प्राकृतिक सौंदर्य अपने अध्यात्म, इतिहास और खूबसूरती के लिए काफी प्रसिद्ध है। वनाच्छादित यह पहाड़ी स्थल प्राकृतिक जल स्रोतों के कारण और भी मनोहर दिखाई पड़ती है। इस पहाड़ी पर 2 स्थानों से जल स्रोतों का उद्गम हुआ है। दक्षिण पूर्व से आने वाली छोल बहारा और दक्षिण पश्चिम से आने वाली तुम नाला का संगम काफी अद्भुत है। संगम स्थल से कलकल करती जलधारा मात्र 100 मीटर की दूरी पर एक प्राकृतिक झरने के रूप में परिवर्तित हो जाती है। 50 फीट की ऊंचाई से इस सुंदर जलधारा का चट्टानों पर गिरकर कोहरे के रूप में परिवर्तित हो जाना इसके प्राकृतिक सौंदर्य को और भी बढ़ा देती है। माना जाता है कि त्रेता युग में भगवान राम और लक्ष्मण सीता माता के हरण के बाद उनकी तलाश में प्रकृति से पूछते हुए यहाँ पहुंचे थे। राम का वनवास हो चुका था, सीताहरण हो चुकी थी। उस समय भगवान राम के चरणारविंद इस जगह में दंडक वन में पड़े ढूंढने के लिए आए। ये जगह धन्य भाग्य, भगवान के चरणारविंद सीता को ढूंढने के लिए जंगल में भी आए, क्योंकि वो किसी इंसान से नहीं पूछे हैं, बल्कि क्या कहें, हे मधुकर हे, एक शब्द आता है। और क्या श्रेणी तुम देखे सीता मृगनयनी, शब्द भूल जाती तो वृक्ष से, लता पेड़ से पूछा है इशारा से, तुम सीता को देखे था। लेकिन रामायण आप खोल के देखिए, सीता को किसी इंसान से नहीं। झरने, जंगल, पहाड़ के साथ साथ यहाँ माता सीता अर्थात सिया देवी की प्रतिमा स्थापित है। इनके अलावा मां दुर्गा, हनुमान जी की विशाल प्रतिमा तथा संगम स्थल पर शिव, पार्वती और गणेश की विशाल प्रतिमाएं विद्यमान हैं। तो दोस्तों, छत्तीसगढ़ के इस सुहाने सफर में आज सिर्फ इतना ही। अगली सफर के लिए भी तैयार रहे और हमारे साथ बने रहे। जय भारत, जय छत्तीसगढ़।